सूत्र नीति। इसको करने के लिए इसमें घी लगा देंगे ताकि आसानी हो, करने में आसानी हो। मुंह वाला साइड से इसको भी नाक में डालेंगे और मुख से निकालेंगे। मुंह वाला साइड को नहीं तो पानी से नहीं धोते हैं, आप आईनाश कैसे करेंगे। तो ये था हमारा जल नीति। कैसा लगा दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।